बिल्ली जिस घर में होती है वहाँ से नकारात्मक चीजें भाग जाती हैं। और अगर कोई इंसान उसे मारकर भगाता है तो बिल्ली उसे बदुआएं देती है। बेवजह उसे मारना या भगाना आपके लिए परेशानी ला सकता है। अगर कोई शख्स बिल्लियों को पालता है, उन्हें गोश्त के टुकड़े खिलाता है, तो वो शख्स जिस्मानी बीमारियों से महफूज रहता है। अल्लाह उसकी हिफाजत करता है और बीमारियां उससे दूर रहती हैं। जो लोग बिल्लियों को दूध पिलाते हैं, उनका ख्याल रखते हैं, अल्लाह उनकी रोजी में बरकत देता है और उनकी मुश्किलें आसान कर देता है। इसलिए जब भी कोई बिल्ली दिखे उसे थोड़ा दूध जरूर पिलाओ और उसकी दुआएं लो।